नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेडिसिन विजन चैनल में। दोस्तों, आज की जो दवाई है ये है टोरेक्स सिरप। टोरेक्स ये कफ लेक्टस नाम से मार्केट में मिल जाता है। 100 ml की बोतल है दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं। एक बेसिक जानकारी मैं शुरू कर देता हूँ कि इसकी जो कीमत है ये 96 रुपये रहेगी और साथ में 2 साल का एक्सपायरी टाइम ड्यूरेशन रहेगा। टोरेक्स कंपनी का ये प्रोडक्ट है दोस्तों, और साथ ही में इसके जो कंटेंट है ये डेक्स्ट्रोमेथोप्रोफेन हाइड्रोक्रोमाइन, फिनेल्फ्रिन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरमफेनामाइन मैलेट सिरप, ये कंटेंट इसमें दिए गए हैं। अभी इसकी एक बेसिक जानकारी और फायदे मैं आपको बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे मेडिसिन विजन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और पास ही में दिए गए बेल नोटिफिकेशन बटन को दबाएं और बेल नोटिफिकेशन को रिंगिंग बटन को भी जरूर दबाएं, ताकि हमारे जो नए नए वीडियोस रहेंगे वो आप तक मिलते रहेंगे। दोस्तों, ये दवाई टोरेक्स ये कफ लेक्टस है। कफ लेक्टस बोल मतलब ये ऐसी दवाई रहती है जो कफ जो रहता है अपने गले में, या जिसे बलगम कहते हैं, उसको निकालने का काम ये करने वाला है। ये दवाई 100 ml की बोतल में आती है, जैसे कि आप देख रहे हो। ये इस प्रकार की बोतल रहेगी, 100 ml की बोतल रहेगी। और साथ ही में दोस्तों इसके साथ एक मेजरिंग कप भी आता है। जो भी आप इसका इस्तेमाल करें तो बड़ों के लिए 15 ml या 10 ml ले सकते हैं, छोटों के लिए 5 ml ले सकते हैं। दिन में आप किसी भी समय ये ले सकते हैं, खाली पेट या खाने के बाद आप इस दवाई का उपयोग कर सकते हैं। जिनको खांसी हो रही है, गले में बलगम है जो निकल नहीं रहा है, या फेफड़ों में जो ऑक्सीजन कंटेंट है ये सांस लेने में तकलीफ हो रही है, उस समय भी आप ये दवाई आप इजीली इस्तेमाल कर सकते हैं। टोरेक्स एक बहुत ही अच्छा इस्तेमाल करने के लिए बहुत ही गुणकारी औषधि है। इसका इस्तेमाल आप दिन में 3 बार कर सकते हैं। छोटे बच्चे हैं तो डॉक्टर की सलाह से ही आप ये दवाई ले सकते हैं। जो भी दवाई की मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ उसको आप इस्तेमाल करने से पहले आपने डॉक्टर से सलाह ली। अभी इसके साइड इफेक्ट क्या है ये बता देता हूँ। अगर ये दवाई, खांसी की दवाई अगर ज्यादा होती है तो वोमिटिंग, उल्टी, मलमली हो सकती है, पेट खराब होना, पेट में दर्द हो सकता है, या स्क्रीन पे रैशेस आ सकते हैं, सिर भी दुख सकता है, दर्द हो सकता है सिर के लिए। तो ये दवाई आप जब भी ले तो एक बार डॉक्टर की सलाह से ही इसका इस्तेमाल जरूर करें। और साथ ही में जो मेजरिंग क्वांटिटी रहती है इसका भी बड़ों के लिए 10 से 15 ml और छोटों के लिए 5 ml तक दे सकते हैं। और खाने से पहले या खाने के बाद ऐसी कुछ ये नहीं है, पाबंदी नहीं है इस पे कि आप खाने के पहले ले या खाने के बाद ले। लेकिन छोटे बच्चों के लिए अगर देना है तो खाने से पहले दे, क्योंकि कैसा रहता है जब उल्टी हो जाती है बच्चों को तो हम जो खाना खिलाते हैं तो वो भी खाने के बाद अगर ये औषध देती है तो उसके साथ ही निकल जाता है, जो कि बच्चों के लिए खाना खिलाना बहुत ही हेडेक का काम रहता है। दोस्तों, ये टोरेक्स की जानकारी बस इतनी ही। और इस्तेमाल करने से पहले अच्छी तरह से बोतल को हिला ले ताकि ये औषधि अच्छी से मिक्स हो या इस्तेमाल में आ सके। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।